बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक बारिशों का मगरबी सिलसिला मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद, जिसकी वजह से आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के बालाई और वस्ती इलाकों और शुमाल मशरकी बालाई पंजाब में मतला बरआलूद रहने और बाज़ मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान में ज़बरदस्त बारिश और बर्फबारी मतवक्के, जबकि मकरान, बारखान और ज़ियारत, चमन, कोयटा, ज़ोब समेत सुबह बलूचिस्तान के साहली इलाकों पर भी बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मतवक्के है। बारिशों का यह सिलसिला 31 जनवरी तक मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में जारी रहेगा। ताहम ज़बरदस्त बारिशों का असल एक्शन 1 फरवरी से 4 फरवरी के दौरान होगा। इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और पंजाब के बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ तूफ़ानी से मूसलाधार बारिशें मतवक्के, जबकि कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान में तूफ़ानी तौर पर बर्फबारी का इम्कान है। याद रहे कि दूसरे सिलसिले के दौरान बालाई इलाकों में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिशें भी मतवक्के। पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में 1 फरवरी से 4 फरवरी तक बारिशों का इम्कान, इसलिए किसान और शहरी मोहतात रहें। अल्लाह हाफिज़।